বামফ্রন্ট সিপিআইএম বিজেপি মথাকে ছুরি মারবে মহারাজ প্রদ্যুৎকিশোর দেববর্মনের এক্সক্লুসিভ বক্তব্য বিজেপি এবং তিপ্রামথার কর্মীদের সদস্যদের বি থাকার কথা বললেন বামফ্রন্ট কি করতে পারে কি করবে মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর বলে দিলেন স্পষ্টই শুনুন কি বললেন বামফ্রন্টের উদ্দেশ্যে মহারাজ প্রদ্যুতের এক্সক্লুসিভ বক্তব্য বিজেপি শুড বি ভেরি কেয়ারফুল ऐसे लोग जो सीपीएम में थे सीपीएम में उनका चेयरमैन वाइस चेयरमैन का पोस्ट था मथा में भी जो आने की कोशिश कर रहे हैं वो लोग आज मंडल प्रेसिडेंट बनकर लोकली ट्रबल क्रिएट करते हैं और सब बोलता है कि ये तो दिल्ली में फाइट हो रहा है तो बी केयरफुल कि आप किनको रख रहे हो अपने साथ थोड़ा बैकग्राउंड सर्च कर लो कि आज ये लोग सुविधा लेने के लिए आपके संग जुड़े हैं कल सबसे पहले आपके पीठ में छुरी मांगेंगे मारेंगे और वापस सीपे में घुस जाएंगे मैं नहीं बोल रहा हूं आप पूछ लो कौन किसको कहां पोस्ट मिल रहा है इट इज नन ऑफ माई बिजनेस इट इज योर इंटरनल मैटर और मैं अपने मोथा के लोगों को बोलूंगा ट्रीट पीपल विथ रिस्पेक्ट एंड इंडल्ज इन डोंट डोंट रिएक्ट विथ एंगर रिएक्ट विथ स्ट्रेंथ यूनिटी मैं आपके लिए त्रिपुरा में दिल्ली में पूरे देश में फाइट करूंगा फॉर मी द प्रोटेक्शन ऑफ माई लैंड माई नेशन माई स्टेट इज सर्वप्रिय और ये मैं करूंगा मैं यहां में किसी को वी शुड बी वेरी केयरफुल बीजेपी शुड बी वेरी केयरफुल ऐसे लोग जो सीपीएम वी शुड बी वेरी केयरफुल बीजेपी शुड बी वेरी केयरफुल ऐसे लोग जो सीपीएम में थे सीपीएम में उनका चेयरमैन वाइस चेयरमैन का पोस्ट था मथा में भी जो आने की कोशिश कर रहे हैं वो लोग आज मंडल प्रेसिडेंट बनकर लोकली ट्रबल क्रिएट करते हैं और सब बोलता है कि ये तो दिल्ली में फाइट हो रहा है तो बी केयरफुल की कि आप किनको रख रहे हो अपने साथ थोड़ा बैकग्राउंड सर्च कर लो कि आज ये लोग सुविधा लेने के लिए आपके संग जुड़े हैं कल सबसे पहले आपके पीठ में छुरी मांगेंगे मारेंगे और वापस सीपीएम में घुस जाएंगे मैं नहीं बोल रहा हूं आप पूछ लो कौन किसको कहां पोस्ट मिल रहा है इट इज नॉन ऑफ माई बिजनेस इट इज योर इंटरनल मैटर और मैं अपने माथा के लोगों को बोलूंगा ट्रीट पीपल विथ रिस्पेक्ट सुन ले বিজেপি এবং তিপ্রামথার সদস্যদের কর্মীদের পার্টির উদ্দেশ্যে তার সাবধান বাণী বললেন বামফ্রন্ট সিপিআইএমের যারা চেয়ারম্যান ছিল পদে ছিল তারা এখন ধীরে ধীরে বিজেপি তিপ্রামথাতে আসার চেষ্টা করছে কেউ আসছে বড়ো বড়ো পোস্ট নেবে বসবে তারপর বাম বামফ্রন্টের কর্মীরা বামফ্রন্টের সেই কর্মী বিজেপিতে যে আসবে কিংবা তিপ্রামথাতে এসে যোগ দেবে তারপর তিফ্রামথা বিজেপিকেই ছুরি মেরে আবার চলে যাবে বামফ্রন্টে সিপিআইএমে অর্থাৎ মহারাজ প্রদ্যুৎ বদলা যায় ছাব্বিশের আগে ইলেকশনের আগে এই রণনীতি রণকৌশলকে ধরে ফেললেন না তো মহারাজ প্রদ্যুতের এই বক্তব্য আগামী দিনে আরও বেশি সোচ্চার তোলপার হবে তো মহারাজ প্রদ্যুৎ কী বলেছেন আপনারা শুনলেন দেশের পরিস্থিতি নিয়ে রাজ্যের পরিস্থিতি নিয়ে এবং রাজনৈতিক সিপিআইএমের কর্মীদের তারা কি করতে পারে তাদের কী পরিস্থিতি কীভাবে তারা ভোট আদায় করবে কীভাবে তারা বিজেপিতে সিপিএমে যোগ দিয়ে কীভাবে তাদের ছুরি মারবে সমস্ত কৌশল মহারাজ প্রদ্যুত জানিয়ে দিলেন স্পষ্টই বলে দিলেন আপনাদের কি মনে হয় জানাবেন কমেন্টস বক্সে